सभी जानते हैं 3 से 4 साल के बच्चों के लिए जो उन्हें आम समस्या रहती है, सर्दी, खांसी, पेट दर्द, गैस, कब्ज, बलगम की, उसके लिए एक आयुर्वेदिक रामबाण नुस्खा। सबसे पहले फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके। वीडियो में ज़्यादातर आपने देखा होगा कि बच्चों को खांसी, जुकाम और पेट दर्द और गैस की समस्या रहती है, जिस वजह से वो काफ़ी परेशान होते हैं। तो हमें एलोपैथिक दवाइयों को ना इस्तेमाल करके कुछ आयुर्वेदिक एक मैं नुस्खा बताने जा रही हूँ, वो इस्तेमाल में लाना चाहिए। इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है और बच्चों को इस चीज़ से बहुत ही फायदा होगा और तुरंत फायदा होगा। इसके लिए हमें चाहिए होगा 1 कप पानी, आधा चम्मच अजवाइन, 1 पान का पत्ता और 1 चुटकी सेंधा नमक। सबसे पहले हम एक पैन में ये पानी लेंगे, उसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, 1 चुटकी सेंधा नमक डालेंगे और ये पान का पत्ता तोड़कर डालेंगे। इसको हम उबालने के लिए रख देंगे। जब ये पानी उबलकर आधा हो जाए तो 15 दिन से 1 महीने तक के बच्चों के लिए चौथाई चम्मच, 1 से 2 महीने के बच्चों के लिए आधा चम्मच और 2 महीने से ऊपर के बच्चों के लिए यानी 1 साल तक के बच्चों के लिए आप 1 चम्मच सुबह शाम दे सकते हैं। 1 साल से 5 साल तक के बच्चों को आप सुबह शाम 2-2 चम्मच या कटोरी में थोड़ा सा लेकर भी दे सकते हैं। इससे बच्चों को लंबे समय के लिए बहुत आराम होगा, पर ये आपको नियम से देना होगा ताकि उन्हें वो सर्दी, खांसी और पेट दर्द और गैस की समस्या से बचे। ये हमारा उबला हुआ पानी, यानी कि एक तरीके से मिश्रण भी कह सकते हैं, ये तैयार हो गया है। इसे छान लें। इस मिश्रण को आप या इस नुस्खे को आप 2 दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब बच्चों को दें तो इसको थोड़ा गुनगुना कर लें। ये देखिए इसका रंग ऐसे हो जाएगा, जो बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा।